तो इस कमाल की ड्राइंग को मैंने सिर्फ 2 मिनट में बनाया है इस किट का यूज करके। तो इसका नाम है फन एंड लर्न किट, जिसे लॉन्च किया एक फेमस इंडियन यूट्यूबर क्रेजी XYZ ने। तो किट ओपन करते ही सबसे पहले हमें मिलता है ये इंडियन मैप पजल, जिसे सॉल्व करना काफी इजी था। उसके बाद इसमें काफी सारे बोर्ड गेम्स, फिर ये वुडन शीट जिससे हमने ये लट्टू बनाया है जो की काफी मस्त नाचता है, फिर ये टैंग्राम के पीसेस जिनसे हम ऐसे काफी सारे अलग अलग शेप्स बना सकते हैं, और फिर ये कुछ मैजिकल पेपर जिन्हें हम आगे देखेंगे। तो अब किट के नीचे की साइड में हमें मिलते हैं कई सारे टॉयज, जैसे की स्लिंकी, एक कंपास, मैग्नीफाइंग ग्लास और एक ही चिड़िया जिसमें पानी डालकर फूकने पर असली चिड़िया जैसी ही आवाज आती है। फिर काफी सारी अलग अलग टाइप की गिट्टियां बोर्ड गेम्स खेलने के लिए, और लास्ट में मिल जाती है 6 डिफरेंट कलर की सैंड, जिनसे हम इस पेपर पे बने कटआउट को बारी बारी से निकाल कर इस सैंड का यूज करके कलरफुल ड्राइंग बना सकते हैं। और कंप्लीट होने के बाद ड्राइंग कुछ ऐसी लगेगी। तो आपको ये किट कैसी लगी कमेंट्स में बताओ।